अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल स्ट्रीट फूड रेसिपीज़ चैनल ला रहा है आपके लिए आज चिकन पिशावरी कोयला कढ़ाई। पठानों की सौगात है ये, बहुत ही मज़े की है। जल्दी करें, जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार दें कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं, हमारी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। बेल आइकन के बटन दबाने का इसलिए कह रहा हूँ कि जो भी वीडियो हम अपलोड करेंगे, न्यू रेसिपी आपके साथ शेयर करेंगे, वो सबसे पहले आप तक पहुँचेगी, इसलिए कह रहा हूँ। और आज की वीडियो शेयर लाजमी कीजिएगा अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ, अपने फ्रेंड्स के साथ, क्योंकि ये पठानों की ओरिजिनल रेसिपी है। इसका नाम है चिकन पिशावरी कोयला कढ़ाई। सबसे पहले हमने चिकन ली है, चिकन की कटिंग कर ली है, देख रहे हैं आप। हमने चिकन को एक बाउल में डाला है, ये तकरीबन 500 ग्राम का है और 500 ग्राम चिकन की आज हम रेसिपी आपके साथ शेयर कर रहे हैं। अगर आप इसको 1 किलो पे ले जाना चाहते हैं तो आप इसकी रेसिपी बढ़ा सकते हैं, डबल कर सकते हैं। सबसे पहले हमने जिंजर लिया है, जिंजर के स्लाइस किए हैं जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। वीडियो को एंड तक देखना लाजमी है। अगर आपने ओरिजिनल पठानों की रेसिपी चिकन पिशावरी कोयला कढ़ाई की रेसिपी ओरिजिनल लेनी है तो वीडियो को लास्ट तक देखना पड़ेगा आपको। सबसे पहले हमने जिंजर लिया है, जिंजर की कटिंग कर रहे हैं। जिंजर की कटिंग देख रहे हैं ब्रीक स्लाइस में किस तरह से हम कर रहे हैं, ठीक है जी। और जिंजर की मिकदार भी आप देख रहे हैं, तकरीबन 500 ग्राम में आपने जिंजर जो है तकरीबन 50 ग्राम ऐड कर लेना है। उसके बाद हमने टमाटर के स्लाइस करने हैं और 500 ग्राम में तकरीबन हमारे जो टमाटर हैं वो 2 होने चाहिए, ठीक है। और इसकी जो स्लाइस कटिंग है वो भी आप देख रहे हैं। और जल्दी से करें, कापी पेंसिल निकाल लें, जो रेसिपीज़ के लिए हमें चाहिए वो लिखवा दूँ मैं आपको। नमक चाहिए हमें, जिंजर की कटिंग चाहिए। इंग्रेडिएंट्स इसलिए लिखवा रहा हूँ पहले कि आपको याद रहना चाहिए कि क्या क्या चीज़ें ज़रूरत है। हरी मिर्च की कटिंग चाहिए आपको, ऑयल चाहिए और हमें पानी चाहिए। सबसे पहले हमने कढ़ाई लेनी है, ठीक है जी। अब ये इंग्रेडिएंट्स आपने लिख लिए। सबसे कढ़ाई में हमने चिकन ऐड कर दिया। चिकन ऐड करने के बाद हम इसमें जिंजर, जो कटा हुआ जिंजर था हमारा, वो ऐड कर रहे हैं। वो ऐड करने के बाद हमने जो टमाटर के स्लाइस किए थे, 2 टमाटर के, वो हम इसमें स्लाइस ऐड कर रहे हैं। एक मरतबा फिर से कहता जाऊँ कि जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, हमारी वीडियोज़ को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार दें। हमने इसमें 1 टीस्पून नमक ऐड किया है और 3 से 4 हरी मिर्च कटी हुई वो ऐड कर दी हैं। हमने इसमें 1 बाउल, जो घर में चाय के लिए इस्तेमाल होता है, ऑयल का डाला है और वही बाउल हम पानी का भी ऐड करेंगे। वो वीडियो में आप देख सकते हैं कि वो कौन-सा बाउल है। ये बाउल था जो कि हमने दिखाया आपको। ये हमने कढ़ाई को चूल्हे पर रख दिया है और ऊपर से ढक्कन दे दिया है। ये कम से कम हम इसको 5 मिनट तक ऐसे ही रखेंगे। 5 मिनट के बाद हम ढक्कन उठाएँगे, इसकी कुछ हालत इस तरह से हो जाएगी हमारे चिकन, हमारी रेसिपी की। तो हम इसकी इस तरह से इसको हिलाना शुरू करेंगे कि ये नीचे से लग ना जाए, ठीक है। इस तरह हिलाने के बाद हम इसको वापस से ढक्कन इसके ऊपर रखेंगे। ये आपको दिखाने का मकसद मुकम्मल रेसिपी का ये है कि रेस्टोरेंट का टेस्ट जो आप अपने घर में ले सकते हैं। वापस से हमने ढक्कन रख दिया था, लेकिन 5 मिनट और ढक्कन रखने के बाद फिर से हम उठाएँगे और फिर से इसको हिलाना शुरू कर देंगे। जिससे ये कि क्या हमारा चिकन थोड़ा-सा हाफ़ डन हो गया है, यानी कि गल गया है। तो ये वीडियो लास्ट तक देखनी है आपने। अभी भी हमने कुछ चीज़ों का ऐड करना है इसमें ना, अभी भी टाइम के साथ कुछ चीज़ें ऐड होंगी। जैसे कि अभी हमने हरी मिर्च ऐड की है। वो पहले शुरू में जो की थी 3-4 पीसेस कटे हुए वो किए थे। अभी हमने 4 से 5 पीस कटे हुए और इसमें ऐड कर दिए हैं। ये ओरिजिनल पठानों की फ़ेवरेट रेसिपी है, जो कि बहुत शौक से खाते हैं। और जब आप एक मर्तबा ये घर में बनाएँगे तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा और नेक्स्ट टाइम भी आप घर में कोशिश करेंगे बार-बार यही रेसिपी बनाने की और अपने गेस्टों को खिलाएँगे आप। ये देख रहे हैं आप, इसकी मेन मकसद है इसका भुनाई करना। जब आप इसकी भुनाई कर रहे होंगे तो आपको इसकी खुशबू भी आना शुरू हो जाएगी। ये हमने धनिया ऐड कर दिया इसमें। ये जो मसाला जात होते हैं इनका एक टाइम पीरियड होता है, इनको उस लेवल के हिसाब से डालना पड़ता है। ये देखेंगे हमने इसकी भुनाई किस तरह हो रही है, कढ़ाई की साइडों पर आपको नज़र आ रहा होगा कि इसको किस लेवल तक भूनना है। और
भुनाई इसकी ऑयल में ही होगी। ऑयल हमने इसीलिए 500 ग्राम में एक बाउल वो जो ऑयल का था वो हमने इसलिए ऐड किया था कि ऑयल में ही इसकी पकाई होगी, क्योंकि ऑयल तो हमने बाद में निकाल लेना है। ये बहुत अभी मैं आपको बताता हूँ कि एक छानना लेंगे, छानने के अंदर हम इस कढ़ाई को ना उंडेल देंगे, सारा चिकन इसमें आ जाएगा छानने में, और जो ऑयल है वो नीचे से निकल जाएगा। ये बिल्कुल ड्राई, ये देखें कितनी देखने में इतनी मज़ेदार है तो खाने में कितनी मज़ेदार होगी। अभी हमने इसमें ऐड किए ब्लैक पेपर। ब्लैक पेपर ऐड करने के बाद हमने वापस कढ़ाई के ऊपर रख दिया है कि वो थोड़ी सी गर्म हो जाए, और गर्म होने के बाद वो सर्विंग के लिए रेडी है। तो बराए मेहरबानी जो हमारे चैनल पर नए थे वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें, क्योंकि हम आपके साथ शेयर करते हैं बहुत मज़ेदार डिशेस की रेसिपी जो कि आप अपने किचन में ख़ुद तैयार कर सकते हैं। आप बन सकते हैं अपने किचन के ख़ुद शेफ़। अस्सलाम वालेकुम।